हेलो गाइस, तो आज हम बात करने जा रहे हैं कुछ चंद चीजों की। हम एक बॉटल दिखाते हैं आपको। ये बॉटल दिखाते हैं। ये बॉटल जानते ही हैं सब लोग। ये बॉटल ठीक है। ये बॉटल ये दिख रहा है आपको कितने अच्छे से बना है, एकदम फ्लैट बैठ रहा है। ये बॉटल क्रिएटिव बॉटल, पुराना बॉटल, एवरी बॉटल इट स्टिक्स टू द ग्राउंड। ये सरफेस एरिया, कभी भी आप नहा रहे हो या प्रोडक्ट लगा रहे हो, इट्स लाइक ओके, यू कीप इट sticks there. You keep it sticks there. Now, keeping all these bottles aside, tell me one thing. ये छोटू बॉटल भी इंक्लूड कर। Tell me one thing. Why? जो डाई के साथ बॉटल आता है, इसका क्या कॉन्सेप्ट है? What is the fun of this bottle? टिक गया? What? ये अभी टिका है, पर ये नहाते वक्त टिकता नहीं है। What is the fun? AI आ जाएगा, हमारा जॉब्स ले जाएगा, ये कर देगा, वो कर देगा, फलाना ढिमकाना। पर पिछले 25 सालों से मुझे ये बॉटल देख के कभी ऐसा नहीं लगा कि ये बॉटल मुझे याद रहेगी। जब भी आई वांट टू पुट आउट अ कंडीशनर व्हिच कम्स विद व्हाट इज इट, डाई, इट डजंट वर्क आउट। इट इज लाइक दिस। साला दिखता ही नहीं है जब नहाने जाना होता है तो। What is the purpose of this bottle? It is not justifying your concept.